अब अगर इंसान और इंसान के बीच में लड़ाई हो वो होती है आम लड़ाई, पर अगर इंसान और पक्षी के बीच में लड़ाई हो वो होती है मेंटोस लड़ाई। ऐसे ही कुछ मेंटोस लड़ाई आज से करीब 88 साल पहले यानी कि साल 1932 में हो चुकी थी। ये बात ऑस्ट्रेलिया की है। जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद ऑस्ट्रेलिया के जो रिटायर्ड सैनिक थे उन्हें सरकार ने काफी अच्छी जमीन देकर के एक जगह बसा दिया, पर दिक्कत ये हो गई कि उस जगह पर 20,000 एमू पक्षी रहा करते थे। अब वो पक्षी खाने की तलाश में बाहर निकलते और उनका फसल बर्बाद कर देते। अब इस कारण से सैनिक तंग आकर के सरकार से कंप्लेन कर दी। फिर सरकार ने अपनी फोर्स की एक बटालियन भेज दी उन पक्षियों को भगाने के लिए। अब इसी कारण से करीब 6 दिन तक काफी घमासान युद्ध चला, जहां सैनिक 20,000 में से महज 50 एमू को मार पाए, तो वही एमयू ने सैनिक को भी काफी घायल कर दिया। और इसी कारण वह सरकार को सैनिकों को वापस बुला लेना पड़ा और जमीन को छोड़ देनी पड़ी। आपको क्या लगता है, वहां पक्षी को रहना चाहिए था या बाहर से आए हुए लोगों को? कमेंट में बताइए और हमें सब्सक्राइब कर लीजिए।